जो भाई अपना कबूतर है तामड़ा, जो कि अभी भाग गया था, अभी दोबारा आ गया घूम फिर के। आओ अब आ गया यार से, अब अभी तो आया बिल्कुल। चल ये डायरेक्ट खाने में आया रोकेगा हमें नस्ले मालूम है कैसे यार आगे बढ़ चेक करो कबूतर भाई ये भाग गया था, उधर लोगों ने पकड़ने की कोशिश करी थी नांगमझोला ग्राउंड साइड, फिलहाल पकड़ा नहीं गया। ठीक है, वापसी आ गया अपना घर मानता कबूतर। बाकी गिरधान नहीं है तब भी आ गया भाई, पट्टा है ना घर का। आओ